तो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। और जी, इसी दुआ इसी उम्मीद के साथ आज के व्लॉग का करती हूँ मैं आगाज़। तो मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ नए दिन नए व्लॉग के साथ। आज की जो रेसिपी है ना बहुत ही ख़ास होने वाली है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं जो है ना बाहर की पिज़्ज़ा ब्रेड लेकर आई हूँ, तो भाई आज जो तो जी उसका रिव्यू आपको देने लगी हूँ और बताऊंगी आपको कि घर घर की ज़्यादा बेहतर होती है या फिर बाहर की पिज़्ज़ा ब्रेड बेहतर होती है। तो भाई चले आगे चल के आपको मैं बताती हूँ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। और अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो भाई क्या सोच रहे हैं, जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दें। चले जी, माय यूट्यूब फैमिली में बनाने लगी थी पिज़्ज़ा। तो पिज़्ज़ा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 250 ग्राम जो है ना चिकन ले लिया था बोनस, और उसको जो है ना मैंने पानी में सूप कर दिया था। उसके बाद मैंने उसकी जो है ना जम्स के अंदर कटिंग कर ली थी। और जी अब मैंने ना यहाँ रख दिया है फ्राई पैन, और इसके अंदर मैंने तकरीबन 2 टेबल स्पून ऑयल का शामिल कर दिया है। और साथ ही जो है ना जैसे ही ऑयल थोड़ा सा गर्म हुआ तो मैंने इसके अंदर जो चिकन मैंने बोनस बना के रखा था जम्स में कटिंग करके, वो इसमें शामिल कर दिया है। थोड़ा सा मैं ऑयल के अंदर करूँगी चिकन को फ्राई। और साथ ही जो है ना मैं इसके अंदर डाल दूँगी 1 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। और लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद मैं इसको फिर से जो है ना थोड़ा-सा फ्राई करूँगी, ताकि जो है ना चिकन की स्मेल निकल जाए। अच्छा जी, आज जो है ना मैं इसको तिक्का फ्लेवर भी दूँगी और घर के जो है ना थोड़े बहुत मसाले भी इसमें शामिल करूँगी। अगर तो जी व्यूअर्स, अगर जो है ना पिज़्ज़े की स्टफिंग बड़ी ज़बरदस्त बनी हो ना स्पाइसी, तो भाई पिज़्ज़ा खाने में बहुत ही मज़ा आता है। अच्छा जी, यहाँ जो है ना मैंने इसकी स्टफिंग के अंदर डाल दिया था जो है ना लहसुन अदरक, उसमें भून लिया। और साथ ही इसमें मसाले डाल रही हूँ 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून इसके अंदर ज़ीरा पाउडर शामिल कर दिया है मैंने। साथ ही इसके अंदर 1 टीस्पून ब्लैक पेपर का शामिल कर दिया है। साथ ही इसके अंदर मैंने तिक्का मसाले का 1 टीस्पून शामिल कर दिया है। अब मैं इसमें नमक शामिल कर दूँगी, और ये मसाले डालने के बाद जो है ना मैं इसको अच्छी तरीके से चला लूँगी, यानी वेल कंबाइन कर लूँगी। अच्छा जी, इसको तिक्का फ्लेवर ज़रूर दिया करें आप, तो तिक्का फ्लेवर जो है ना पिज़्ज़े के अंदर बहुत ही बेहतरीन लगता है। चलिए जी, ये सारे जो है ना मैंने मसाले जात इसमें डाल दिए हैं और इसको थोड़ा-सा मैं चलाऊँगी। उसके बाद मैं इसमें पानी शामिल कर दूँगी। तो पानी डालने का मकसद ये होगा कि हमारा जो चिकन है वो अच्छी तरीके से टेंडर हो जाए। तो भई चिकन तो वैसे ही आपको पता है मैंने बहुत ही छोटी-छोटी सी इसकी जम्प्स में कटिंग की थी, जल्दी से हो जाता है, पर फिर भी मैं इसमें पानी ज़रूर डालूँगी। साथ ही इसके अंदर मैंने जो है ना चुटकी कह लें फूड कलर शामिल किया था, ताकि इसके अंदर एक अच्छा-सा जो है ना वो कलर आ जाए। चलिए जी, ये सब कुछ डालने के बाद, थोड़ा पानी डालने के बाद इसको मैंने टेंडर कर लिया था। और जैसे ही हमारा पानी जो ना खुश्क हुआ तो हमने इसको निकाल लिया था। अच्छा जी, अब मैंने ना सारा कुछ रेडी कर लिया, या प्याज कटिंग कर लिया, हरी मिर्चें, साथ ही मैंने पिज़्ज़ा सॉस ले लिया, और यहाँ जो है ना पिज़्ज़ा ब्रेड ले लिए। तो मैंने ला के ना इसको फ्रीज़र कर दिया था। अच्छा जी, भाई मेरी नज़र में तो जो है ना पिज़्ज़ा ब्रेड सही है, पर भाई मेरे बच्चों को जो है ना वो समझ नहीं आई बाहर की। और जो है ना मैं आपको पता है जब पिज़्ज़ा डो बनाती हूँ तो तकरीबन अगर मैं 1 किलो का बनाती हूँ ना, जैसे पिज़्ज़ा डो बनाती हूँ 1 किलो मैदे की, तो उससे जो है ना तकरीबन 2-3 लार्ज पिज़्ज़े जो है ना वो बन जाते हैं। अब आपके सामने ये जो है ना थोड़ी छोटी है, तो ये इससे ना आप बाहर की ये होता है कि इसके शवारमा भी आप बना सकते हैं, पिज़्ज़ा भी बना सकते हैं। तो भई बहरहाल बच्चों को जो है ना बाहर की पिज़्ज़ा ब्रेड पसंद नहीं आई, और कहने लगे मम्मा ये बहुत ज़्यादा छोटी है और हमारा जो है ना इससे दिल नहीं भरा। तो बहरहाल मैंने ना पहले इनको 2 बना के दिए पिज़्ज़े ना, तो फिर बच्चों का जो है ना वो नहीं दिल भरा। तो फिर मैंने जो है ना इसकी 2 पिज़्ज़ा ब्रेड और रखी हुई थी, तो वो भी मैंने बच्चों को बना के खैर दे दी थी। पर बच्चों को ना बस फिर भी समझ नहीं आई, कहने लगे मम्मा घर की जो है ना वो ज़्यादा अच्छी होती है। तो भाई मैंने आपको कहा था कि मैं पिज़्ज़ा ब्रेड के रिव्यू आपको दूँगी, तो वो मैंने दे दिया है कि बच्चों को समझ नहीं आई है। और वैसे जो है ना ये है कि आप जल्दी-जल्दी में तो ये बेहतरीन है कि अगर आपको बनाना हो तो आप निकालें और बना लें। चले जी, ये मैंने आपको बता दिया है, तो आप लाके ज़रूर ट्राई करिएगा। पर घर की जो होती है ना वो घर की ही होती है और बहुत मज़े की बनती है घर की पिज़्ज़ा डो। चलिए जी, उसके बाद जो है ना मैंने इसके अंदर पिज़्ज़ा जो है ना सॉस लगा लिया था, और साथ ही उसके ऊपर पहले मैंने ना चीज़ जो है ना वो क्रश कर ली थी। फिर चीज़ क्रश करने के बाद इसके ऊपर मैंने चिकन की स्टफिंग लगा ली थी। और मैं जो है ना इधर 3 पिज़्ज़े एक साथ रेडी कर रही थी,
क्योंकि ना मैंने 3 बनाने थे शुरू में तो, और फिर बाद में मैंने 2 और बना लिए थे। अच्छा, और जी चिकन जो है ना वो मैं भर-भर के रख रही हूँ, क्योंकि चिकन की स्टफिंग मैंने बहुत ज़्यादा बना ली थी और अभी भी कह लें आपके चिकन की जो स्टफिंग है ना वो रखी हुई है। तो मैंने कहा कि सुबह पराठे वगैरह के साथ जो है ना रोल बना के खा लेंगे बच्चे ना। तो बस यहाँ मैं चिकन जो है ना वो लगा रही थी, और चिकन की जो स्टफिंग थी वो बहुत ज़बरदस्त रेडी हुई थी, स्पाइसी थी, बहुत मज़े के बने थे, ऐसी बात नहीं है। पिज़्ज़ा बहुत मज़े का बना था। और भाई यहाँ जो है ना अब मैं लगा रही हूँ एंड के अंदर प्याज़, और मुझे प्याज़ का जो फ्लेवर है ना वो पिज़्ज़े के अंदर बहुत अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं ज़रूर लगाती हूँ। साथ ही जो है ना यहाँ मैंने शिमला मिर्ची तो नहीं थी, पर हरी मिर्चें जो थी ना उसको मैंने कटिंग कर लिया था लंबाई के अंदर। तो बस यहाँ जो है ना मैं जैसे प्याज के साथ-साथ में हरी मिर्चें भी जो है ना वो रख रही थी। तो भाई बहुत मज़ेदार हमारे पिज़्ज़े बन के रेडी हो गए थे, और बच्चे जो है ना सुबह गए थे पेपर देने के लिए, और बहरहाल आज छुट्टी होती है सैटरडे को, पर बच्चे जो है ना आज भी गए थे पेपर देने, क्योंकि इनका एक पेपर रह गया था। और साथ ही जो है ना बस जब बच्चे आए तो फिर मैंने इनको नाश्ते के अंदर पिज़्ज़े बना के ना वो दे दिए थे अल्हम्दुलिल्लाह। चले जी, बस जो है ना मैं तीनों एक साथ रेडी कर रही हूँ, और जो मेरा ओवन था ना वो प्रीहीट करने के लिए मैंने रख दिया था 10 मिनट का टाइमर लगाकर। अच्छा जी माय यूट्यूब फैमिली, आज मुझे ना अपने कपड़ों की जो है ना वीडियो अपलोड करनी थी, और बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन लेकर आई हूँ मैं सईद गनी वालों की, और एक नंबर जो है ना ओरिजिनल चीज़ लेकर आई हूँ। मैंने ना माशाल्लाह से काफ़ी सारे कलेक्शन लेकर आ गई हूँ, ईद की कलेक्शन भी मैंने ला के रख लिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस जी आज ना वही मुझे बनानी थी, पर जो है ना बस नहीं बना पाई, मसरूफियात माशाल्लाह से इतनी हो गई है। तो माशाल्लाह काम मेरा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। तो बस फिर जो है ना वो नहीं बना पाई मैं वीडियो, तो इसीलिए फिर मैंने ना पिज़्ज़ा बनाया था सुबह, तो मैंने कहा चले यही आपके साथ में शेयर कर देती हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला कल की वीडियो के अंदर आपके साथ मैं कलेक्शन शेयर करूँगी कपड़ों की। तो भाई ईद आने वाली है, ज़रूर अपने लिए अच्छे-अच्छे से कपड़े ले लें। आगे जाके ना इन्हीं कपड़ों के प्राइस बहुत ज़्यादा हो जाएँगे, क्योंकि लोन की जो है ना वो कीमत आसमान से बातें करने लगेंगी। तो इंशाअल्लाह ताला मैं रिज़नेबल प्राइस के अंदर आप लोगों को डिस्काउंट के साथ कपड़े दूँगी, तो आपने ज़रूर उसको बाय करने हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हो भी रहे हैं। चलिए जी माय यूट्यूब फैमिली, यहाँ हमारे पिज़्ज़े जो है ना वो डन हो चुके थे दोनों, और बच्चों को फिर मैंने दे दिए थे, और साथ ही मैंने अपना फिर रख दिया था बेक करने के लिए। ये मेरा भी बेक हो गया था। बहुत मज़ेदार बने थे, फ्लेवर इसका तिक्का फ्लेवर बहुत ही मज़े का होता है। तो भाई आपने भी इसको ज़रूर ट्राई करना है, और जी अपना फीडबैक भी देना है, दुआओं में भी याद रखना है। इंशाअल्लाह ताला एक ख़तरनाक व्लॉग के साथ कल हाज़िर होंगी। कल का व्लॉग बहुत ही स्पेशल होने वाला है, आपने ज़रूर व्लॉग को वॉच करना है इंशाअल्लाह ताला। तो जी अब इंशाअल्लाह ताला मैं लूँगी इजाज़त, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर होंगी। तब तक के लिए रखिएगा दुआओं में याद। अल्लाह हाफ़िज़।